सियावर रामचंद्र की जय। प्रिय भक्तों, आज हम रामायण के अयोध्या कांड में दोहा संख्या नंबर 193, 194 सुनेंगे। इन दोहों और चौपाइयों में निषाद राज जी अपने सेना से कहते हैं कि पहले मैं भरत से मिलकर उनका भाव जान लेता हूँ कि वो किस उद्देश्य से वन में आए हैं। तो चलिए अब हम कथा को आगे बढ़ाते हैं और नए श्रोतागण प्रतिदिन रामायण पाठ से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल भक्ति में शक्ति को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब अवश्य करें। सियावर रामचंद्र की जय। गाँव घाट भट सिमटी सब ले उमरम मिली जाई। रामा ले उमरम मिली जाई। बूझी मित्र अरि मध्य गति तस तब करी हम आई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, निषाद राज जी कहते हैं कि हे वीरो, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाट रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का, उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूँगा। लख स्नेहु सुभाए सुभाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कही भेंट संजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। इन चौपाइयों का अर्थ है, उनके सुंदर स्वभाव में से उनके स्नेह को पहचान लूँगा और वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगे। उसने कंदमूल, फल, पक्षी और हिरण मंगवाए। मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार कहारन आने। मिलन साजु सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। इन चौपाइयों का अर्थ है, कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिलने लगे। देखी दूरी ते कही निज नामू, कीन मुनि शही दंड प्रणामू। जानी राम प्रिय दीन असीसा, भरत ही कहूँ बुझाई मुनीषा। इन चौपाइयों का अर्थ है, निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर से ही दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनी सदनु त्यागा, चले उचरी उमगत अनुरागा। गाँव जाति गुह नाउ सुनाई, कीन जोहार माथ मही आई। इन चौपाइयों का अर्थ है, यह श्री राम जी का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राज गुह ने अपना गांव जाति नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की। अब इनमें भरत निषाद जी के मिलन का संवाद और भरत जी का तथा नगर निवासियों के प्रेम का वर्णन किया गया है। करत दंडवत देखी ही, भरत लीन उरलाई। रामा भरत लीन उरलाई, मनहु लखन सन भेंट भई। प्रेम न हृदय समाई। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेटत भरतु ताहि अति प्रीति,
लोग सिहाही प्रेम के रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराही ते ही बरसहि फूला। इन चौपाइयों का अर्थ है, भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं, अर्थात ईर्ष्या पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उनकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोक वेद सब भांति ही नीचा, जासु छाह छुई ले सींचा। तेहि भरी अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरत गाता। इन चौपाइयों का अर्थ है, वे कहते हैं जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद प्रेमवश श्री में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। राम राम कही जे जमुहाही, तीनहि न पाप पुंज समूहाही। यह तो राम लाई उरलीनी, कुल समेत जगु पावन कीनी। इन चौपाइयों का अर्थ है, जो लोग राम राम कहकर जम्हाई लेते हैं, अर्थात आलस्य में भी जिनके मुंह से राम राम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते। फिर इस गुह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया है और कुल समेत इसके जगत पावन बना दिया है। कर मानस जलु सुरसरी परई, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरई। उल्टा नाम जपत जगु जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। इन चौपाइयों का अर्थ है, कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्मा के समान हो गए। सव पच खस जमन जड़, पावर कोल की रात रामा, पावर कोल की रात। राम कहत पावन परम, होत भुवन विख्यात। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, मूरख और पामर, चंडाल, सबर, खस, यकन, कोल और किरात भी राम राम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। सियावर रामचंद्र की जय, कथा विसर्जन होत है, सुनो वीर हनुमान। राम लखन और जानकी सदा करे कल्याण।